1 चम्मच गाय का घी पिया करो सुबह सुबह। नारियल का तेल या तिल का तेल, 3 चीजें आपको बता दी, फिर ज्यादा बताएंगे तो फिर तुम घपले में आ जाओगे। जिनको के घर में गाय है, गाय का मक्खन खाया करो, उसमें थोड़ा सा मिश्री मिला लिया करो। माखन मिश्री गोविंद खाते थे ना हमारे, ऐसे 1 चम्मच ही खाना बस। सुबह उठ करके जल नेति सूत्र नेति, कफ रत, दोनों नाक देखो पूरे खुले होने चाहिए। पहले कफ बलगम यहाँ बढ़ता है, फिर यहाँ, फिर नजला, फिर यहाँ, फिर गले में, फिर यहाँ, फिर पूरे शरीर में गांठें बनती हैं, कफ से बनती हैं। पूरे शरीर में चर्बी बढ़ती है, कफ से बढ़ती है। फिर प्रमाद बढ़ता है, ये कफ से बढ़ता है। नींद बहुत आती है, कफ से आती है। नींद, प्रमाद, गांठें, कैंसर, मोटापा, ये कफज रोग है। जल नीति सूत्र नीति कर लिया करो। सूत्र नीति सप्ताह में 1 बार, जल नीति रोज करो। अणु तेल रोज डालो। कभी जिंदगी में कफ बढ़ेगा ही नहीं। फिर भी जिनका कफ कोल्ड का बहुत प्रकृति है और नाक जाम है 10-10, 20-20 साल से, तो अणु तेल में ज्योतिषमती तेल उतना डाल लो जितना सहन हो जाए। बड़ा तेज होता है, लेकिन पूरा अंदर का जमा हुआ, पूरा आधा 1-1 फीट का ऐसा कफ बाहर निकलता है। श्लेष्मा, बलगम बहुत जबरदस्त है। और कफ के लिए तो नस्य और ये जलनेति। पित्त के लिए, जिनकी पित्त की प्रकृति है, सप्ताह में 1 बार कुंजा, रोज नहीं। और थोड़े दिन लौकी, व्हीट ग्रास, एलोवेरा, शीशम, पीपल, बेल, दूर्वा घास, 7 में से जो भी 2-3 चीजें मिल जाएं उनका सेवन कर लो। सप्ताह में 1 बार भी करोगे तो कभी जीवन में पित्त नहीं बढ़ेगा। और जिनका पित्त बढ़ा हुआ है, कुछ दिन लगातार इनका सेवन करें।